फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल PISMS। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि देखिए, अगर आप खांसी से परेशान है, मौसम बदल रहा है, सभी को पता है। तो इस बदलते हुए मौसम में बहुत ज्यादा खांसी, जुखाम, बुखार, देखिए खांसी के साथ जुखाम और बुखार तो नॉर्मली आ ही जाता है। अब वो खांसी कैसी भी हो सकती है, सूखी खांसी हो सकती है, बलगम वाली खांसी हो सकती है, या उगर खांसी हो सकती है। इनमें से कोई भी खांसी हो सकती है। तो इन सभी खांसी के लिए मैं आपको सिर्फ एक ही फॉर्मूला बताऊंगी, और इसके लिए आपको कितनी चीजों का यूज करना है, सिर्फ 3 ही चीजों का यूज करना है। और चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, आप एक बार लेंगे इस मेडिसिन को और ये सारी ही चीजें आपको किचन में इजीली अवेलेबल हो जाएंगी। यानी कि आपको किचन से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, आपको ये सारी चीजें यहीं पर मिल जाएंगी। अब ये कौन कौन सी चीजें हैं, इसके ऊपर मैंने पूरा वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। देखिए, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इन 3 चीजों से, सिर्फ इन 3 चीजों से आपको जो खांसी की प्रॉब्लम है वो कैसे, आपकी खांसी की जो प्रॉब्लम है वो कैसे खत्म हो जाएगी। ये क्या क्या चीजें हैं, ये मैंने चीनी ली है, शुगर ली है, ठीक है, और ये हल्दी है। हल्दी क्या होती है आपको अच्छे से पता है, आपके किचन में इजीली मिल जाती है। और इस हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। तो आपको क्या करना है, सिर्फ देखिए इतनी नहीं, देखिए मैं आपको चम्मच से बता देती हूँ। आपको सिर्फ इतनी चम्मच लेनी है हल्दी की, ठीक है, और उसको ऐसे आपको हाथ में रख लेना है, ठीक है। उसके बाद सिर्फ इतनी सी ही चीनी लेनी है, ठीक है। और इस पानी, अब ये पानी आपको नॉर्मल नहीं लेना है, ये पानी आपको ल्यूक वार्म वाटर, यानी कि अगर आप इसको इजीली खा सके, इस पानी के साथ इतना गर्म आपको ये पानी करना है। तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, वो खांसी बिल्कुल ही चली जाएगी। ऐसा आपको दिन में 3 बार करना है, खाना खाने के बाद, सुबह खाना खाने के बाद, और दोपहर को, शाम को, किसी भी टाइम ले सकते हैं। तो देखिए, मैंने आपको कैसे लेनी है ये भी बता दी है, और इनमें क्या क्या चीजें यूज की थी वो भी मैंने आप लोगों को बता दी है। तो इस तरह से आप अपनी खांसी का, कितनी भी पुरानी खांसी हो, उसका आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ऐसे ही हेल्थ टिप्स जानने के लिए मेरी वीडियो को कीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।